अरे बच्चों देखो, ये हमारा ट्रक आज उल्टा क्यों पड़ा है। देखो देखो बच्चों, इस ट्रक की तो टायर हवा में है। चलो चलो बच्चों देखो, यहाँ पर तो एक और ट्रक है और ये ट्रक भी उल्टा है। देखो बच्चों देखो, इस ट्रक की भी टायर हवा में है। ये क्या, ये तो हमारा डंपर ट्रक है। और ये किसने किया होगा बच्चों। देखो इस ट्रक के भी टायर हवा में, यहाँ पर तो बड़े वाला ट्रक भी है। ये सारे के सारे ट्रक इस छोटी सी सड़क पे आज उल्टे पड़े हैं। देखो बच्चों देखो, इन ट्रक के तो टायर हवा में है। यहाँ पर तो ट्रैक्टर भी है। ये देखो बच्चों, एक और बड़ा ट्रक। और ये क्या, ये तो ट्रैक्टर की ट्रॉलियां हैं। इन्हें किसने अलग किया ट्रैक्टर से। देखो बच्चों देखो, चलो चलो बच्चों एक काम करते हैं, इन ट्रक को सीधा कर कर देखते हैं। मुझे लगता है कि इन ट्रक के नीचे कुछ हो सकता है। तो चलो बच्चों चलें और अपने अपने ट्रक को सीधा कर कर देखें। सबसे पहले हम इस रेड कलर के ट्रक को सीधा कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने इस ट्रक को सीधा कर लिया और इसके नीचे से हमें क्या मिला, रेनो। और हमारा पांडा, पांडा यानी कि पांडा, और रेनो यानी कि गैंडा। चलो चलो बच्चों, यहाँ पर तो एक और ट्रक है और ये ट्रक भी उल्टा हो रखा है। तो चलो अपने इस ट्रक को भी सीधा कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने इस ट्रक को भी सीधा कर लिया है और इसके नीचे से हमें मिली काऊ यानी कि गाय, और इसके नीचे से हमें मिला लियोपर्ड, लियोपर्ड यानी कि चीता, और इसे भी हमने इसमें अंदर बिठा लिया है। ये देखो बच्चों, हमने अपने जानवरों को ट्रक में बिठा लिया है और ट्रक को भी सीधा कर लिया है। चलो चलो डंपर ट्रक को भी सीधा कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, मैंने अपने डंपर ट्रक को भी सीधा कर लिया है और इसके नीचे से हमें मिला है रेनो, गैंडा, कैमल, ऊंट, हिप्पो, दरियाई घोड़ा, और ये है हमारा लियोपर्ड यानी कि चीता। चलो चलो इन्हें भी हम डंपर ट्रक में बिठा लेते हैं और इस ट्रक को भी आगे ले चलते हैं और इस ट्रक को भी ले चलते हैं। चलो अब हमें अपने बड़े ट्रक को भी सीधा करना पड़ेगा। तो चलो बच्चों इस ट्रक को सीधा करें। ये देखो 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 देखो, हमने अपना बड़ा ट्रक भी सीधा कर लिया है और अब हम इसमें देखते हैं क्या क्या मिला है हमें। इसमें से तो हमें रेनो मिला है, गैंडा, एक और रेनो है यहाँ पर। तो ये क्या, ये तो लियोपर्ड है यानी कि चीता। ये है हमारी प्यारी डक यानी कि बत्तख। चलो चलो ये है डॉग यानी कि कुत्ता। चलो बच्चों चलो, लॉयन शेर, और ये है हमारी काऊ गाय। इनको भी मैंने ट्रक में बिठा लिया है और अब हम इस ट्रक को भी आगे ले चलते हैं। चलो हम अपने इस ट्रक को भी आगे ले चलेंगे। चलो चलो सभी ट्रक साथ साथ चलेंगे। ये देखो बच्चों, हमारे सारे ट्रक लाइन में लगते जा रहे हैं। तो अब हमारे इस ट्रक की बारी, और देखना क्या है हमें, इस ट्रक के नीचे से हमें क्या मिलेगा। ये देखो बच्चों, इस ट्रक को भी मैंने सीधा कर दिया है। वाह भाई वाह, अमेजिंग। इस ट्रक के नीचे से तो हमें टाइगर मिले हैं यानी कि चीता। चलो चलो पूरी की पूरी टाइगर फैमिली मिली है। सारी टाइगर फैमिली को ट्रक में लोड कर लेते हैं। हमने इसे ट्रक में लोड कर लिया है। अब हमें अपने बड़े ट्रक को भी आगे लेकर चलना होगा। अब है बारी हमारे डंपर ट्रक की। चलो चलो, ये क्या, सोल्जर ट्रक, तुम भी चलो। वाह भाई वाह, और तुम भी चलो। सभी ट्रक हमारे आज लाइन में चल रहे हैं। ये तो सारे जानवरों को अपने नीचे छुपा कर बैठे थे। हमने सभी जानवर ट्रक के अंदर लोड कर दिए हैं। अब हम इनको लाइन में लेकर जा रहे हैं। अब तो बारी है ट्रैक्टर की। चलो चलो आइसर ट्रैक्टर, तुम भी सीधे हो जाओ। अब देखना होगा बच्चों, इसके नीचे से तो एलिफेंट मिले हैं यानी कि हाथी, और एलिफेंट तो बहुत अच्छे लग रहे हैं आइसर ट्रैक्टर में बैठकर। अब हमारे बड़े वाले डंपर ट्रक की बारी है। अब तो हमें इसे सीधा करना होगा और इसके नीचे से हमें क्या मिला ये देखना होगा। वाओ, कितने सारे जानवर। सबसे पहले तो मैं रैबिट को बिठाऊंगी। रैबिट को बोलते हैं खरगोश। ये है हमारा जेब्रा, जेब्रा यानी कि जेब्रा। लायन, लायन यानी शेर। वाह भाई वाह, एक और लायन, शेर। ये क्या, ये तो हिप्पो है यानी कि दरियाई घोड़ा। वाह भाई वाह, हॉर्स भी है यानी कि घोड़ा। डोंकी यानी कि गधा, और ये है हमारी प्यारी गोट यानी कि बकरी। चलो चलो ट्रैक्टर को आगे ले चले। चलो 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 चलो, ब्रेक मार दो, ब्रेक। अब है हमारे ट्रक की बारी। चलो तुम भी आगे, बड़े वाले ट्रक तुम भी आगे आ जाओ। चलो डंपर ट्रक, वाह भाई वाह, सभी तो चलते जा रहे हैं लाइन में। ये देखो बच्चों, हमने अपने सभी जानवरों से भरे हुए ट्रक को लाइन में लगा लिया है। अब है बारी हमारी ट्रॉली की। इसे तो सीधा कर कर देखना होगा और इसे ट्रैक्टर में ऐसे जोड़ना भी होगा। देखो बच्चों, मैंने ट्रैक्टर में ट्रॉली को जोड़ दिया है। इसमें से तो बहुत ब्यूटीफुल सा एलिफेंट निकला है यानी हाथी, बहुत प्यारा सा खरगोश यानी कि रैबिट, ये है लायन शेर,
और ये मंकी यानी कि बंदर। चलो चलो दूसरी ट्रॉली को भी सीधा करते हैं और इस ट्रॉली को भी अपने ट्रैक्टर में जोड़ देते हैं। यहाँ से हमें मिला हिप्पो दरियाई घोड़ा, एलिफेंट हाथी और ये है डॉग यानी कि कुत्ता। चलो चलो अपनी इस ट्रैक्टर ट्रॉली को भी जोड़े। ये भी मैंने जोड़ दिया है। वाह भाई वाह, यहाँ से तो जिराफ मिले हैं। जिराफ यानी कि जिराफ। देखो बच्चों देखो, ये दोनों ट्रैक्टर की ट्रॉलियों में जानवर आराम से बैठ चुके हैं। इस ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी जानवर आराम से बैठ चुके हैं। हमने सभी जानवरों को आज बचा लिया क्योंकि तो ट्रक के और ट्रैक्टर के नीचे दब गए थे। हमने इनको मिलकर बाहर निकाला, अपने जानवरों को ट्रैक्टर और ट्रक के नीचे से निकाला। फिर हमने इनको ट्रैक्टर और ट्रक में बिठाया। अब ये देखो सारे बहुत खुश हो गए हैं। और देखो हमारे सारे के सारे ट्रक, कितने सुंदर सुंदर ट्रक और ट्रैक्टर लाइन में लग गए हैं। जल्दी जल्दी प्यारे बच्चों वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय बाय प्यारे बच्चों।